أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد معزز سامعین گرامی قدر واجب الاحترام سادات حضام مومنین اکرام میں ہر مجلس دے آغاز وچ خداوند متعال دی بارگاہ مقدس وچ قابل مستجاب لائق قبول سمجھدوں یا دعا منگدا رہنا پروردگار عالم بتوسل سرکار باب الحوائج امام موسیٰ کاظم سادات دا اتمام مجالس چکے گزرے کل بھی مجلس آئی آج بھی آئی اور باقی احباب دا بدنی مالی جانی تعاون من جملہ مومنین مومنات دا اس دربار مقدس دے وچ نیک ارادے نال ٹرایا میرے تو پہلا تمام علماء و ذاکرین دا پڑھیا میں حکیر دی نوکری بعد وچ پڑھنا نے دی پڑھائی تساں سارے آزاداران مظلوم کربلا سوگواران سید الشہداء سادات مومنین مومنات شیعہ سنی حضرات دا ذکر محمد و آل محمد سماعت فرماونا رب العزت بتوسل سرکار امام موسیٰ کاظم ایک کلیل جی عبادت بار گئے خداوند وچ اللہ قبول فرماوے بادشاہ حضرت امام حسین علیہ السلام دا مدہ خان سمجھ کے جڑ جڑے سادات و مومنین مومنات میں حقیر دے ذمے دعاواں لائیاں میرا اللہ میری کوئی حیثیت نہیں میری کوئی اوقات نہیں وجہ حسین محابہ حسین دا ہے اللہ اسے حسین دا واسطے ہی اسے حسین دے پتر امام موسیٰ کاظم دا واسطے ہی تمام سیدہ مومنان یا دعائیں مستجاب و قبول فرمائے بالخصوص خصوصی طور پہ فون کر کے دعا دا حکم فرمائے ذاکر سید اشتیاق حسین حمدانی صاحب والی لین میرا اللہ انہوں نے مکمل شفا عطا فرمائے الطاف حسین صاحب نے مالک شفا عطا جی بڑی مہربانی بسم اللہ تکلیف معاف سامعین محترم میں معذرت خواہ ہوں شوکت بھائی سے بھی لیکن حکم ہے بابا جی کا یہ اعلان سماعت فرما لیں یہ آج کی اس مجلس اساس سے جو ذاکرین خطاب فرمائیں گے اب ان کے فوراً بعد جناب علامہ وسیم اون صاحب یہ مشہد المقدس سے فارغ التحصیل ہیں لیا سے تشریف لائے ہیں یہ ہمارے مہمان یہ خطاب فرمائیں گے ان کے فوراً بعد ذاکر صفدر عباس نوتکی اور ان کے فوراً بعد ذاکر آل ابا حبیب رضا حیدری صاحب حافظ آباد وہ خطاب فرمائیں گے اور ان کے فوراً بعد ذاکر آل ابا سید نجم الحسن شیرازی صاحب خطاب فرمائیں گے ان تمام نامور علماء و ذاکرین ان شاء اللہ آج کی اس مجلس سے عزا سے خطاب فرمائیں گے آپ تمام سے گزارش ہے کہ آخری وقت تک شامل پرسا رہیں بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات اور مولانا صاحب کے فوراً بعد ذاکر آل ابا اظہار شیرازی صاحب خطاب فرمائیں گے اللہ صلی اللہ محمد بارے دیگر درود محمد و آل محمد ذات صلی اللہ محمد آل مالک توری میری حاجات نے قبول مستجاب فرما ماحول حالات وقت مطابق چونکہ انما الاعمال بالنیات دلان دے حال میرے مالک دی صفت ہے خداوند متعال دی علیم بذات الصدور یعنی دلوں کے حال بہتر جاننے والا آئے دری مولا تو ناظر عطا فرماوے میں ایز ذاکر حسین ایز ماتمی شبیر جناب کے سامنے حاضرہ جس بادشاہ دے ظہور دا اج نہیں ہے باب الحوائج مخصوص مضمون آخری ذاکر دا حق ہوندا ہے میں اس سید دا تھوڑا جا لک سادات دے حکم دی تعمیل وچ سنویں نا
इन्हें कोई शक व शुबा नहीं कि वतन तो दूर बगदाद बहु दुख सह के रजा का बाबा दुनिया तो टुरे, लेकिन जेड़े सैन बतूल दे पोत्र का दुख मैं सुनाना चाहना, वो अखी जे दे दे जैनब जी फुफी को बाजार चुरदा रे धारी पंजी मुहर्रम दा नहीं है जी करा तामील मौला जिंदगी दराज फरमावे फिर कासम सही प्यादे तसली नाल जितना दिल आते उतना पाड़ बाबा जी तुसा सही दो ये दुख ही ऐसा है कि सारी जिंदगी बंदा औलादे बतोल दे दुख च रोंदा रवे पढ़ता रवे सुनता रवे वत भी हक अदा नहीं हो सकता। पंजी मुहर्रम दा नहीं है मेरे इमाम को जहर मिल गई बिस्मिल्लाह जड़े नहीं रो सके मैं लफ ज्यादा जी करा बिस्मिल्लाह आगा मातमी साहब पे आदन जेंदे दिल च जैनब जी फुफी दी चादर दा दर्द आई या जेड़ा शाम चू वल आया हा शाम चू वलन दे बाद गुजार देवन दी कोई लोड़ आई मौला दरदा इतनी सख्त जहर मुसलमाना दिती मेरे इमाम दे जिगर दे टुकड़े कपीट कपीट के बाहर पयाना खून दी उल्टियां पे आनियन जिगर दे टुकड़े जो बाहर आएन मौके ते मौजूद ही मेरा पंजवा इमाम बाकरुल उलूम बाबे सज्जाद दे जिगर दे टुकड़े मेरे पंजवे इमाम हत्था ते चलें बचले दे हत्था ते मेरे इमाम अली ज़ैनुल आबदीन अपने जिगर दे टुकड़ा को डिठे वत आसमान दे पासे डिठे वत बचड़े दे पासे देख के पया दिन बाकर बचड़ा भावे मैं कुं जुलम दी जाहर मिल गई है लेकिन मैं सज्जाद चाना तू एक वारी शाम लगावा तकु सलाम है मेरा भाई क्या मजमूना दे रब समझे दे तो सा तू एक वारी शाम लगावा तो सही सुने रोने हो मेरे को मेंबर दी कसम है लफ्ज़े शाम सुन के सज्जाद दा बचड़ा बाकर मोहरू ना बाबा तो को जुल्म दी जाहर मिल गई जिगर दे टुकड़े बाहर पयान इन हालत इच तड़पदा छोड़ के मैं शाम लगा वना बचड़े दे पासे मेरे इमाम वत डिठ अखी चो रात बाहर आई देख के पे फरमेंदन बाकर मैं तेरा इमाम पियो हाँ इवें ना पिया फिरेंदा ई वास्ते मैं सज्जाद ते बाकर को शाम इच पिया फिरेंदा असा पा असा सईदां दे पानन वाली माफ़िज़ ते शाम दे बाहरों मौत आ गई आज रखो मेरा बिस्मिल्लाह करना शाम दे बारो मौत आ गई है मैं को अपनी मौत की कोई परवाह नहीं लगावानी औखा वक्त इस इमाम बाबे दे हुक्म दी तामील करके अहले रावल पिंडी तेरा मेरा पंजवा इमाम टुर पे दूजे पासे केड़ा मंजर है पीर सगीर शाह जी तक बुजुर्गों का लफ्ज़ बुजुर्ग मुकद्दमीन मदा खान ए भाई हाशम साहब पढ़ते पे अलहमदुल्ला मेरी खुश नसीबी इन्होंने बुजुर्ग गुलाम कासिम खान काठाल है मजमून दे बहुत बड़े मदा खान हैं मैं कम अज कम कुछ भी नहीं तो 18-20 साल उन्होंने कट्ठे पढ़े ये उंगले उन्होंने नाल होंगे उन्हें लफ्ज़ उन्होंने मैं सुने बाकी मदा खान बुजुर्ग ही पढ़ते हैं शाम दे बारों
18 भेरावान की बेवारस भेण की कबर जनाब फिजा का मत्था है। जितने नौजवान बैठे हो बिस्मिल्ला कबर ते मत्था रख के ना जनाब सैयदा ज़ैनब आलिया सलामुल्लाह अलैहा दी मरकद अकदस ते मत्था रख के या इन क्यों ना आखा मेरी सैन सैयदा ज़ैनब दी कबर नो अकीदत दा काबा समझ के फिजा मत्था रखी बैठी है। मत्था रख के पैया दी अली दी धी बतूल दी बचड़ी मैं फिजा को अपनी मौत दी कोई परवाह नहीं रोंदी वास्ते आ सुचें दी यो कुछ पैया लोग तुहां को ताने दे सन जो कनीज मदीने वाले सईदा दी रहाई ते रुल के शाम दे राह च मर गई। हकला मरेंदी रहियां सड़ेंदी रहियां शाला खैर होवे हुण तक न सजाद आए न बाकर आए मैं सदके थी हुण तक न सजाद आए न बाकर आए अजा बाकर दी रे मेरी सैन फिजा दी जुबान ते आई मुँह च आई फिजा दा मत्था था ना कबर नाल इनों पंजवें इमाम दे पंध मुके फिजा दे दुखे सो जुमले मेरे आका इमाम मोहम्मद बाकर सुने मुंडे ते हाथ रख के पया दिन अम्मा गिले न दे मैं आ गई हाँ आराम नाल कबर तू मत्था चाहे कबर तू मत्था चाह के पया दिए सजा दे यूं लफ सुने बुजुर्ग बैठे हो मातमी बैठे हो शाह जी औखी गल ने मत्था था ना कबर नाल अजा डिठा नस चेहरा कबर तू मत्था हटा के पैया दिए सजा दे जे आ गई है ना तब बाकी दुख मैं बाद इच पूछा पहले माँ को एडास तेरिया अखी दी रात रुक गई है आज रुक मेरा ला बिस्मिल्लाह का जिंदगी होने तेरी अखी दी रात रुक गई है। इमाम बाकर अलैहि सलाम दी आवाज आंदी है डाडी सजाद ना तदे सजाद दा बाकर हूँ अगला लफ्ज भी तुम बुजुर्ग सही मोमना दे हिस्से का है बाकर आदि वत मेरे सामने आ मैं देखा तो सही तेरी दाढ़ी किवें लथी सर चुमदी रही रुखसार चुमदी रही मत्था चुमदी रही मिट्टी ते बह गई बाकर दे पासे देख के आदि बाकर मेरी झोली समझो हसरत ही जनाबे बाकर ने सर रखे मेरी सैन फिजा दी आगोश इन मत्था चुमदे चुमदे रोंदे रोंदे मेरी सैन फिजा दी आवाज आती है बाकर हुण दस ना बाबा क्यों नहीं भी आया मैं सदके हो जा जिंदगी होवे मेरी आका जादी राजी होवे इमाम मूसा कासम दा पाक दादा सरकार अली इब्ने अबी तालिब तुहाडे ते राजी होवे मैं सदके हो जावां हुण दस बाबा क्यों नहीं भी आया जनाबे बाकर दा सारा तहाई ने जनाबे फिजा दी झोली छा जी मेरे मौला बाकर दी ढा निकली है रो क्या दिन अम्मा अम्मा मेरे बाबे सज्जाद को जाहिर मिल गए जाहिर दा नाम है तड़प के उठी है आसमान तो मुंह करके आदि मेरा अल्लाह मेरे दरबारां ते बाजारां ते थके हुए सज्जाद को मुसलमाना जहर दिती है सदके होना दुनिया के कहीं काम में चलो बस अदादारा इतना आदा पहले बाकर दा सारा ही फिजा दी झोली मौत जो आई है ना वत बाकर दी झोली है ते चिट्टिया वाला अली ज़ईफ़ दा सर बाकर दी झोली च आ गया है मैं सदके थी वहां बाकर दी झोली जो सर रखे इस बाकर मेरे आखिरी दामन मेरी दिल दी हसरत है दारी केड़ी अपनी झोली चो मेरा सिर चा के मेरी धी ज़ैनब दी कबर ते रख सैन ज़ैनब आलिया दी कबर ते सर आया रूह परवास बाकर सरदार रखी ते हाथ रखे इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन।
उठा ही डाली ज़ैनब की कबर नाल जनाबे फिजा का बैयत रख के ना कला सैयद जुहा शाजी राह वन खड़ोते काफला पे गुजरदा हा हकल मारिए मेरे पीर सज्जाद दे बचड़े बाकर ओ काफले आ लियाओ मुसाफिरा परदेसिया मेरी शरीफ लाली मर गई ई तू वद के मैं गरीब बेवतन दी मजबूरी ए है जो मेरे नाल मस्तूर कोई नहीं मिन्नत लाओ एहसान करो तेरे नाल मस्तूर हैं अपनी मस्तूर को आखो मेरी रुली माँ को गुसल ले शाजी नौ मर्द भाईजान सत मस्तूर इना मुसाफरा समझ के गुसल नहीं मामला शुरू किया मिल गया गुसल गुसल दे बाद कफन कफन दे बाद जनाजा तैयार बड़े तहमल दे नाल मैं को थोड़ा एहसास है मुसलसल तुसा चार पंज जाकर सुने और मुसलसल पे रोंदे हो मैं तो सारी जिंदगी नाम वरी या अपना आप मनावण की कोशिश नहीं की मैं इस तो मुस्तसना रही हाँ और आइंदा भी जिंदगी दे जितने बाकी दम हिन मेरी आकाजादी की रजा ली जाकरी होवे एज ए पुरसादार जनाब मकान पे रहना सर चे सो कोई घर भी मैयत तो कोई घर भी मौत तो खाली नहीं फिर सही मैयत मरदा हुए मस्तूर दा हुए छोटा बच्चा हुए या जवान हुए गुसलो कफन दे बाद जदा तैयार होता है ना मैयत वारसा च गिना दिन बुरा सार आने आम मस्तूर नहीं बतूल दी कनीज आई ये जदा मैयत तैयार हुए ना भाई जान ये मस्तूर रोक के पिया देना अल्लाह जाने केड़ी वड़ी बेवारस है जेड़ा सोना तेरा मैयत पिया लगता है आज तेरे मैयत ते वहन करके रोण वाली तेरी कोई धी हो गया तेरी कोई बहन हो गया जना धियां ते बहना दा नाम आए ना मेरी आकादादी जनाओ बेफिजा दे लब मुतहरक कोई आवाज आती मैं कुत्ता ने ना डो तनु क्या पता मेरिया ज़ैनब ते कलसूम जी मैं फिजा दी अब्बास दी औलाद है मैं को हसन ते हुसैन जे शादा दे मासरे ने जनादा तैयार इन पे है जनाब फिजा दा मैयत हुन तक मैं तकलीफ नहीं देती हुन जरा सर चाके मेरे पास देख सो मैं भी इबादत तुसा इन पे है मैयत पीछे लगी है नौ मर्दा दी साफ पीर सगीर साईं वारस मताम हो सैयद हो वारस मेंबर हो जितने सैयद बैठे हो मैं मोकान दे तौर से पुरसा पे रहना इन पे जनाब फिजा दा मैयत पीछे लगी है नौ मर्दा दी साफ सरकारी इमाम मुहम्मद बाकर जनादा पढ़ावन वास्ते खड़े ने तोरे मेरे रसूल दी शरीयत दा मसला है जनादा पढ़ावन तो पहले आलम दीन मैयत ते वरसा कोल पुछदा है और मैं गुजारिश करा बुजुर्ग मदा खान पढ़ते होंगे कि ये सत मस्तूर ते नौ मर्द ये जनाब फिजा दे पुत्र ते जनाब फिजा दियां नूहां हैं हुण पुत्रां को पता नहीं जो सारी माँ दा मैयत है इमाम तो जानते हैं ना जिवें फिजा दा जनादा पढ़ाने वास्ते इमाम मुहम्मद बाकर खड़े हैं ना पिछे सफ लगी आई सजे पासों वड्डा पुत्र खड़ा हा फिजा दा मेरे आका इमाम मुहम्मद बाकर अपने आंसू संभाल के ना करवट बदली फिजा दे वड्डे पुत्र दे पासे दिखे फिजा दे पुत्र दे पासे दे के बयाद नंदाऊद इजाजत ने तेरी मां दा जनाजा पढ़ावा दियां दे पर्दे होने में केड़ी सोनी आए की थी तुसा दाऊद हैरान हो गया दाए मेरी माँ इमामे बागर दी आवाज आंदी है सुनान कोई मुसाफरा नहीं तेरी माँ महमूना है तेरी माँ फिजा है जरा फिजा दा नाम आए उन जितने मातमी बैठे हो फिजा दा नाम आए फिजा दा वड्डा पुत्र दाऊद उबाले कदम चा के माँ दे मैयत आए भाईजान जल्दी दे नाल माँ दे मुंह तू कफन हटाया इस
फन हटा के मुंह ते मुंह रख के पिया दे अखी खोल मैं तेरा वड्डा पुत्र दऊंगा जड़ा दऊद नाम आए फिजा दा मैया तड़पन लगी आए आवाज आ दिए हुण ते पिया दे मैं तेरा पुत्रा पुत्रों वेले नावे जड़ा ज़ैनब दी चादर लुटी दे पुत्रों वेले नावे जड़ा सकीना दा दर लावे रैन पुत्रों वेले नावे जड़ा शबीर दे गल ते तेरा ज़रबा चल दिया नहीं बिस्मिल्लाह करा अल्हम्दुलिल्लाह हो गई नौकरी केड़ी कबूलियत वाली मजलिस मैं सदके हो जाव जनादा पढ़ाए मेरे इमाम थोड़ा जहा आवाज देसो जी जोर ढेर पे लगता आवाज खोलो जनादा पढ़ाओ के मेरी सैन फिजादा मैया फिजा दे पुत्रां दे हवाले करके दादी फिजा को आखरी सलाम करके शाजी मेरा इमाम तुर पाए इनू ये हालत ही इमाम मोहम्मद बाकर दी जहर तो मेरे इमाम सजाद को मिली हुई आई गरीब उठ दे वात जान दे वात उठ दे वात जान पाउं दे शाम दो मुंह करके अखियां चुरात वहा के रो रो के मेरा मौला अली ज़ैनुल आबिदीन बयादन बाकर जल्दी मैं कुछ जहर खा गई मातम करके जिंदगी का कोई पता नहीं आइंदा साल दरबार सखी शाह प्यारा दीन दरबार से वो बंदा रोसी सरकारे सज्जाद दे गम जरा जींदा हो सी रो रो के बयादन जल्दी मैं गुजहर खा गई है दुनिया देखा है कमिश्नरों में हुसैन दे मातम नारा मेरे पंजवे इमाम दे पंद मौके सदके वन्या पंजवे इमाम दे पंद मौके सदके थीवा बाबे दे कोल आएन जड़ा बाबे दे सामने आएन तोड़े नहीं उठी संगदा उन जितने बुजुर्ग अदादार सैयद बैठो पीरन सर शाह जी बिशारत शाह जी जरूरी नहीं जो हर सैयद दा मैं ना चाहना जिंदगी दा कोई पता नहीं होंदा सादा दी करीमी लिखा है अपने आप को जहर मिली हुई आई जिगर कबीर के बहर प्यादा जिंदगी दे आखरी दम आएन तोड़े नहीं उठी संगदा तलियां दा सहारा गिन के मेरा चौथा इमाम पिंडी आलिया उठे मिने भाई तरा आजकार के बाकर कुहा नाला के आदन सब तू पहले ओ अखी चुमा जिन्ना अखी नाल मेरी माँ फिजा दा मुंह देखे आदरों को मिला अल्लाह जिंदगी होवे बीबी बाखलावी बिस्मिल्लाह करा सब तू पहले ओ अखी चुमा जिन्ना अखी ना मैं सद के हो जावा सजाद मौला दिया बावा बाकर मौला दे गाले एक बाय दे गाले महीं पाके इर्तदा शाजी मौला दे मदाओ कालमी सैयदो एक बाय दे गाले महीं पाके दुए प्यूते पुत्र भाई जान वैन पे घने दिन हुन जितने सैयद मोमन बैठियो जिंदगी दा पता नहीं मैं रूडी खाए मेरा लफ समझाए पीर सगीर शादी सैयद हो जरा सर चा के मैं दूडी खाए बाकर मौला दिया बावाई चू फिजा दे ना दे वैन करें दे आगा साहेब सजाद मिट्टी ते जान पे जल्दी दे नाल पंजवी माम बाबे खुंचाए चाव के बिस्तर ते समाए हुन जितने मातमी बैठियो मैं आप ही सभी मातमिया सर चवाए कल मातम अली करना चाहना बाबे गुंजा के बिस्तर ते समाया इस मैं सद के हो जावा जना बचले चा के बिस्तर ते मेरे इमाम खुली जाया है और मातमिया सजा ता सजा हाथ उठिया है ओ मेरे वतन दा शरीफा ओ पिंडी इस्लामाबाद आले ओ सजा ता सजा सैयदादा त्रै दफा सीने च लगाए त्रै दफा कैसा हाय ज़ैनब हाशा तेरे मतलब मातम जाए थे मातमिया दे हाथ सोने लगते ना सीनिया दे
सदके वन बिस्मिल्लाह कर आदा हाय ज़ैनब बिस्मिल्लाह जडा त्रीजी दफा मेरे इमाम ने आखा है हाय ज़ैनब हाय शाम भाईजान मरवनिया सोचत नहीं अरे जुमला न पड़े पीर बशारत साहब पुत्रा दी जिंदगी आई सरदार साहब औखी गल पे करे ना जडा त्रीजी दफा मेरे इमाम ने आखा है हाय ज़ैनब हाय शाम ओ नौजवान मातमिया 22 साल दा तेरा मेरा इमाम सजाद 22 साल दी जिंदगी च मेरे इमाम दी दाढ़ी चिट्टी हो गई है बाबे दे मुंह ते मुंह रख के रो रो के मेरा इमाम पया दिन मैं गूगल ला छोड़ी वेने वो मेरा शाम दा कैदी बाबा सदक्यो वन्या दुनिया दे कै गम इच ना रहो में जड़े चंद बंदे अजनबी समझे ना प्यू दी 22 साल दी जिंदगी च सर दे वाल ते दाढ़ी चिट्टी हो गई ए हुसैन दे मेंबर ते मैं बावजू खड़ा 34 साल दी आखरी बावजू की थी ए हुसैन दी कब्र है भाईजान जिम्मेदारी नाल लफ्ज पियादा प्यू दे 22 साल दी जिंदगी दाढ़ी ते सर दे वाल सफेद हो गए बचड़े दे 5 साल दी जिंदगी सर दे वाल सफेद हो गए बिस्मिल्लाह करा सदके वना आगा क्या बात है जिंदगी हो भी सहन राजी हो भी आगा मातमी पियादा नुआ प्यू पुत्रा को गैरत खा गई है मैं सदके हो जावा मेरे इमाम दी आवाज आंदी है मेरी फूफिया मेरी मावा मेरी बहनी मेरी भरजाइया जल्दी आओ मेरा बाबा टुर गए मस्तूरात आईया आके वैन शुरू कीते कोई बीबी कोई वैन करें दी है कोई मस्तूर कोई वैन करें दी है जनाबे फातिमा बिन्त हसन मेरे आका सज्जाद दी पाक लौजा इमामे मोहम्मद बाकर दी पाक अम्मा इन्ने रोंदे रोंदे बक बतरे कुहा ना लाए मत्था जम के आदर यतीम हो गई है हाँ मां मेरा बाबा टुर गया है मेरी सैन दी आवाज आंदी है बाकर बचना हुणे चंद नाज़ां दे बाद तै प्यो नूं गुसल दिवावणे जदा गुसल दिवावणे मैं तेरी मां करबला तू घिन के शाम तक तेरे बाबे दी कंड ते होंदे जुल्म अखी नाल दे दी रहीआं जदा गुसल दी वैसे भावे माहा हुक्मन पया दियां मिन्नती पई करें दियां हथ बदी करियां जदा गुसल दी वैसे चंद चीज़ां दा ख्याल जरूर रखे इमामे मोहम्मद बाकर दी आवाज आंदी अम्मा केड़ियां चंद चीज़ां उस वेले मेरी सैन रो के पया दे मेरा बाकर पुत्र हयाती होवी ते जड़ा प्यू को गुसाल डिवावे वो है न जित जित खासे जंजीरा दे उते हाले पानी पावे से हाथ कड़ियां दे उते हाले पानी मैं नौकरा जी करा बिस्मिल्लाह सैयद लाख दफा सारा दिया मैडा बाग पुत्र हयाती होवी जदा प्यू को गुसल दिवावे वाहन जित जित घासे हाथ कड़ियां दे उते हाले पानी अच्छा चौथी सतर सुनावने वास्ते ना त्रीजी सतर सुनावने वास्ते एक बारी बात हैन जित जित घासे जंजीरा दे उते हाले पानी पानी पा काफी इबादत हो गई जरे माफ नहीं बैठे हो मील जो पैदल टुरिया ना प्योरे जख्म है मंजला है कोई ना है
जी करा सदके हो जावा बिस्मिल्लाह करा वाहे जित जित खासे जंजीरा दे उठे हाले पानी पा मील जो पैदल टुरिया ना प्यूरे जखम दुखा दुखा सरदार साहब मुस्तनद रवायत तड़ी स्टडी है पढ़ने वाले बंदे बैठे हो पीर हंसन कालमी अजीम बुजुर्ग सैयद आलम दीन तड़ी तईद नाल मेरे को मेंबर की इज्जत दी कसम है जितने नौजवान बैठे हो मैं तहम्मल दे नाल मेरे इसे दी नौकरी हो गई है मकसद इबादत हो गई है मारना मकसूद नहीं सोनी इबादत हो गई सहन कबूल करे सर चाहे सो मेरा लफ समझाए साहिब किताब लिख दें आशिक शाह जी सर तू गिन के आगा साहेब सर जी ठीक है अच्छा न्याज हुसैन नहीं तुसा हुक्म करो वाहे जित जित घसे जंजीर दे उठे हाले पानी मील जो पैदल टुरिया ना प्यूते जखम दुखा मिंबर दी कसम चा के बयान गुसल दे वक्त इतने जख्म हैं सर तू गिन के पैर तक पीर सगीर शाह जी एडे जख्म हैं सरदार साहब इतने जख्म हैं सर तू गिन के पैर तक जो त्राए बचड़े सज्जाद दे बाबे दे जख्म ले के बेहोश हो कफन पवाया मेरे इमाम जितने सैयद मोमन बैठे हो मैयत को जरा सा कफन पवाते हैं रंग की वजह होता है बोलो सारे दसो ना सफेद होता है ना आगा मैं गाजी की कसम है मैं अब्बास दे आलम की कसम चाहिए अब्बास की कसम चाहिए भाईजान पवाया बाकर ही सफेद हा चांद लाजिया दे बाद सफेद नहीं सुरख हो मैंने पिंडी आ लिया एक मुकानी है मेरे मौला बाकर दे कोल आया है काफी पड़ गया खत्म पे करें ना आखिरी वैन आ गया दे बाकर मौला शाम तक कैदी बाबा टुर गई आई मिन्नत ला एहसान कर मैं को बाबे दा मुंह दिखा ओ पिंडी आले इस मुकानी दी बहन नपके शाहजी जिंदगी दा पता नहीं ओ वैन पे सुनदा जिस वैन ते मदरसे मुक वैंदी ने इस मुकानी दी भाईजान मेरे इमाम ने बहन नपी है सैयदा दा बहन नपके बाबे दे मैया ते घिन्ना है हुन जनादा तैयार आ मेरे मौला ने कफन पवाया होया हा जितने सैयद बैठो सादात वास्ते मैं लफ्ज प्यादा इस मुकानी नु बाबे दा मुंह दिखावन वास्ते भाई जान मेरे पंजवे इमाम ने ना जवान जदा प्यो दे मुंह तू कफन हटाया है ग्यारी टाइम बशारा साजी मरण दे बाद सजाद रात भी रोने प्यो दे मुंह ते मुंह रख के बाकरा दे ओ केड़ा डर नहीं जड़ा मरण दे बाद न भुला उस वेले सजाद मैया तड़पिया है ते मैया तिचू आवाज आया